रेडमी का नोट 9 जिसको प्रॉब्लम है ये स्पीकर, इसको चेंज करके देख। हो गया सही इसका, तो अभी करते हैं इसको पैक। तो अभी जो है फ़ोन हो चुका है रेडमी का 9 है। सीसी पिन डालना है, चार्जिंग नहीं हो रहा है फ़ोन। पिन डाल दिए है, फ़ोन भी चार्ज हो रहा है उसका। फुल बैटरी डाउन है इसलिए थोड़ा टाइम लगेगा चालू होने में। करते हैं इसको भी पैक और देखते हैं आज कौन सा मोबाइल आता है रिपेयरिंग के लिए।